बैठ गया हूँ अभी दो ट्रेन में और आज मैं जा रहा हूँ नाइग्रा फॉल्स। तो मेरे वीडियो में लास्ट तक। तो मैं पहुँच चुका हूँ दोस्तों अभी होपफुली गोटे से, और यहाँ से मैं बस लूँगा नाइग्रा फॉल के लिए। पहुंच गए हूँ नाइग्रा फॉल और अभी मैं यहाँ की बस ली है मैंने है, तो इसमें आपका पास बन जाता है $20 का और $20 पास होता है तो $20 आप यहाँ पे कहीं भी घूम सकते हैं पास को लेके।
तो दोस्तों अब मैं पहुंच चुका हूं टोरंटो वापस। और आज का दिन अच्छा भी था बुरा भी था। बहुत ज़्यादा ठंड थी और काफ़ी ज़्यादा स्नोस्टॉर्म चल रहा था, तो लगभग ठीक ही था आज का दिन।